अस्सलाम वालेकुम ब्रदर्स, क्या हाल है? तबीयत ठीक है? उम्मीद करता हूँ सब लोग कर सके। यार आज वीडियो का एंड तक देखो और वीडियो का यार छोटा मकसद है। इस मकसद को आप पता नहीं आपको कितना सवाब मिलेगा। यार देखो पंछी बहुत अभी धूप चल रही, कितनी धूप है यार। देखो 1-2 बजे का टाइम है। मैं जैसे ही छत के ऊपर गया तो यार देखो एक पंछी है तो बहुत प्यासा था और बहुत उसको भूख लगी तो मैंने जैसे गया तो उसको पहले से ठंडा पानी उस कटोरों में दोनों ऊपर रख के ठंडा पानी दिया। ठंडा पानी देने के बाद तो मैंने फिर उस दोनों को दाने दिए। तो यार देखो दाने दिए यार, ये देखो कितने दाने खा रहा है। ये बहुत भूख से मर रहा है। प्लीज़ यार आप लोगों को गुजारिश है कि आप दाने दे दिया।